जिस दिन तुमको देखेगी नजर, जिस दिन तुमको देखेगी नजर, जाने दिल पे होगा क्या असर। रखेंगे तुमको निगाहों में, भर लेंगे तुम्हें बाहों में, जुल्फों को हम सुलझाएंगे, इश्क में दुनिया भुलाएंगे। ये बेकरारी अब तो होगी न कम। उनका नाम है गोवर्धन भील। गोवर्धन भील के गाने की वीडियो जी सोशल मीडिया पर बड़ी पसंद की जा रही है। ऑलराइट जी, चलिए जी, गोवर्धन हमारे साथ है। गोवर्धन भील हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले तो इनकी आवाज से ही आपको मुतारिफ करवाते हैं। तो गोवर्धन, वेलकम टू जियो पाकिस्तान। सबसे पहले आप हमें कुछ सुनाएं, बातें तो हम कर ही लेंगे। पाकिस्तानी गाना सुना रहा हूँ। रेत ही रेत थी मेरे दिल में भरी, रेत ही रेत थी मेरे दिल में भरी, प्यास ही प्यास थी जिंदगी ये मेरी, प्यास ही प्यास थी जिंदगी ये मेरी। आज सहराओं में इश्क के गाँव में, आज सहराओं में इश्क के गाँव में, बारिशें घिर के आई मज़ा आ गया, मेरे रश के कमर तूने पहली नज़र जब नज़र से मिलाई मज़ा आ गया। बड़ा ही मजा आ गया। बहुत ही nice. अच्छी आपकी आवाज है और बड़ा कॉन्फिडेंस है। आपको भी पता है कि आपकी आवाज बड़ी अच्छी है गोवर्धन। अब हमें ये बताएं कि आप क्या करते हैं, क्या उम्र है आपकी, क्या मसरूफियात है? जी, मेरी उम्र 25 साल है। मैं अभी 3-4 महीने से अपनी शॉप चला रहा हूँ, सुबह 7 बजे से शाम रात को तकरीबन 11 बजे तक।